everyone. So here it's me, Arunika Bish, and I am back to my channel Arunika's Academy with one more interesting trick. So today we are going to start trick number two. So as in the previous video, that is the first trick which I have told you to make the calculations move easily, is that you in that trick we have studied that how to find the square of the number which ends with the digit 5, right? I hope that you have understood that trick clearly. And also, so now I'm back once again back with another trick, another amazing and very helpful trick for all of you. So once again back with another very amazing trick. So without wasting much time, let's get started. Here our second trick is that how to find the square of any two digit number. So today we are going to find the square of any two digit number very easily in few simple steps. Okay, so let's get take our first example. So the very first example is that let's take two digit number, that is 47. Okay, so we have to do the square of 47. Basically this we are going to do as 47 into 47. If there is 45, so we all know that I have told you in my previous video that if there is 5 at the last, so how we can how we can take out the square of it. Okay, but here it is 47, so that trick will not be applied over here. So today I am going to tell you a new trick for this. Okay, so for this we have to do square of 47. So basically normally we do like that, 47 into 47. Okay, which becomes very lengthy. So instead of it, what we are going to do, firstly here this is let's take here 47. Okay, yes. So now firstly we are what going to do, the first step is here we are going to write the square of 7 and 4. Okay, so 7 square is 49 and the square of 4 is 16, right? So we have written the square of both the digits 4 and 7, that is 1649. Okay, now what we are going to do, now this two number like 4 into 7 into 2. So ab hame kya karna hai yahan pe, sabse pehle humne kya kara, 7 ka square kar liya, jo first hamara step hai, humne 7 ka square kar liya aur 4 ka square kar liya jo ki hai 16. 4 ka square 16 aur 7 ka 49. Okay, ab hum kya karenge, ab jo next step hai wo ye hai ki ab ye hamara jo digit hai wo hai 47, theek hai? तो अब हम इसको जो सेकंड स्टेप है वो है 4 इंटू 7 इंटू 2, क्योंकि स्क्वायर करना है हमें, 47 का स्क्वायर करना है, तो हम 4 इंटू 7 को मल्टीप्लाई कर देंगे और फिर उसको 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे. मींस वी आर गोइंग टू मल्टीप्लाई 4 इंटू 7 इंटू 2 ऑल टुगेदर. ओके, सो यहाँ पे कोई भी डिजिट हो, मान लो 36 है, तो हम 3 इंटू 6 इंटू 2 करेंगे. 2 से तो मल्टीप्लाई करना ही हर बार, और जो जो भी डिजिट हो उन दोनों को भी मल्टीप्लाई करना है, मतलब तीनों को एक साथ मल्टीप्लाई करना है. सो अभी हम यहाँ पे सबको मल्टीप्लाई करेंगे. अब हम इन तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो जो हमारा आंसर आ रहा है वो आ रहा है 56, राइट? 56 आ रहा है. बट तो अभी अब हमें क्या करना है, अब हम जो ये 56 है ये हम यूनिट प्लेस को छोड़ देंगे. यूनिट प्लेस को क्या करेंगे, हम छोड़ देंगे, यूनिट प्लेस में नहीं लिखेंगे, और इसके नीचे हम ये 56 लिख देंगे. यूनिट प्लेस को छोड़ देंगे, मतलब हम 9 के नीचे नहीं लिखेंगे, सिर्फ हम यहाँ ये लिखेंगे 6 एंड 5. हियर वी आर गोइंग टू राइट. ओके, सो वी आर गोइंग टू लीव दिस स्पेस, वी आर गोइंग टू लीव द यूनिट डिजिट, यूनिट स्पेस. ओके, यहाँ पे हम कुछ नहीं लिखेंगे, हम यहाँ से लिखेंगे 56. ओके, अब हम इन दोनों को ऐड कर लेंगे सिंपली. तो हियर इट इज 9 ओनली, दिस इज 10, सो इट विल बी 7 8 9 10 11 12 and it is 2209. Okay, so this is the square of 47. Square of 47 is 2209. You can check it also. So, तीन बहुत ही simple steps हैं इसे करने के लिए. पहला step क्या है, हमें सबसे पहले जो भी number है उसका हमें square कर लेना. अब यहाँ 47 था तो हमने 7 का square कर लिया 49 और 4 का square कर लिया 16. उसके बाद हमें क्या करना है, जो भी डिजिट है उन दोनों को मल्टीप्लाई कर देना है और इनटू 2 भी करना है. सो 4 इनटू 7 इनटू 2 क्या हुआ हमारा 56. अब हमें क्या करना है, 56 इस
इसके इसको ये जो नंबर है इसमें ऐड कर देना है, लेकिन हमें एक बात ध्यान रखनी है कि हमें यहाँ पे यूनिट डिजिट पे नहीं लिखना है, ठीक है। तो हमने 56 यहाँ पे लिख दिया और इसको ऐड कर दिया, 1649 प्लस 56 ऐड कर दिया जो कि हो गया 2209, जो भी हो गया स्क्वायर 47 का। तो 47 का स्क्वायर हो गया 2209। तो ये तो बहुत सिंपल था। अब हम एक और एग्जांपल देखते हैं, ठीक है, सो दैट टू मेक इट मोर क्लियर। सो हमारा जो नेक्स्ट एग्जांपल है वो हम एक डिजिट ले एक नंबर ले लेते हैं 83, ठीक है। 83 का स्क्वायर करना है हमें, तो प्रोसीजर वही रहेगा। 83 का स्क्वायर करना है तो पहले हम क्या करेंगे, 83 है यहाँ पे, हम 3 का स्क्वायर करेंगे, 8 का स्क्वायर करेंगे। 3 का स्क्वायर क्या हो गया, 3 का स्क्वायर हो गया 9 और 8 का स्क्वायर हो गया हमारा 64। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं एक चीज़ है, यहाँ पे 3 डिजिट्स हो गई है, ठीक है। यहाँ पे क्या हो गई, 3 डिजिट्स हो गई। तो अब इसे कैसे हम करेंगे, ठीक है। अब इसमें भी हम वही करेंगे जो सेकेंड स्टेप है, वो बिल्कुल सेम है। हम इसमें 8 × 3 × 2 करेंगे, ओके। तो 48, तो अब हमारा आ गया 48। बट अब क्या, अब इसमें हमारा यहाँ पे हमें यूनिट डिजिट तो छोड़नी है, क्योंकि यूनिट डिजिट तो छोड़नी है हमें, और यहाँ पे 48। तो अब ऐसे अगर 3 डिजिट्स तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे 0 लगा देंगे, ओके। हम यहाँ पे 0 लगा देंगे जो कि हो गया 6409। अब हम अपना 8 × 3 × 2 48 हो गया। अब हम वही करेंगे, 4 डिजिट्स हो गई, अब हम यहाँ पे 48 लिख देंगे, ठीक है, 48 लिख देंगे। और यहाँ पे ये यूनिट डिजिट में क्वेश्चन लगेंगे, अब इन दोनों को ऐड कर लेंगे, ठीक है। तो ये 9 हो गया, ये 8 हो गया, ये 8 हो गया, ये 6, सो इट इज 6889। तो स्क्वायर ऑफ 83 इज 6889। यू कैन चेक इट इन द कैलकुलेटर ऑल्सो। सो बाय दीज ओनली 3 सिंपल स्टेप्स वी कैन फाइंड द स्क्वायर ऑफ एनी 2 डिजिट नंबर, ओके। आई होप दैट इट इज क्लियर टू यू ऑल, okay, and it is really going to help you a lot in your calculation. It makes your calculation sessions again. The very first step is there are 2-digit number, 2-digit number होने चाहिए, पहले तो हमें ये ध्यान रखना है। तो 2-digit number है, उसका पहला step है कि हम जैसे यहाँ पे 83 है तो हमने 3 का स्क्वायर कर लिया, 8 का स्क्वायर कर लिया। कोई भी 2-digit number हो उनका पहले स्क्वायर करके यहाँ लिख लेंगे। उसके बाद हम अगर 2 digit आ रहे हैं तो कोई बात नहीं, वरना अगर 4 digit यहाँ पे आ रहे हैं तो कोई बात नहीं, अगर नहीं आ रहे अगर 3 ही डिजिट हैं तो हम यहाँ पे 0 लगा लेंगे। सेकेंड स्टेप है हम 8 × 3 × 2 इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे और इंटू 2 करेंगे क्योंकि स्क्वायर करना है। उसके बाद हम अगर यहाँ पे 3 ही है, 4 नहीं है डिजिट, तो हम यहाँ पे 0 लगा लेंगे और यूनिट प्लेस को छोड़ेंगे, यूनिट प्लेस में नहीं लिखेंगे हम। और उसके बाद यूनिट प्लेस को छोड़कर हम यहाँ पे 48 लिखेंगे और इसको इन दोनों को प्लस कर देंगे, ओके। और फिर उसके बाद हमारा ये स्क्वायर आ गया, सो 83 का जो स्क्वायर है वो है 6889, ओके। सो दैट्स ऑल फॉर टुडेज वीडियो। आई हैव टोल्ड यू द ट्रिक नंबर 2, ओके। आई होप दैट यू विल लाइक दिस ट्रिक ऑल्सो एंड इट विल गोइंग टू रियली हेल्प यू अ लॉट। सो दैट्स ऑल फॉर माई टुडेज वीडियो। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो। टिल देन स्टे सेफ, बी हैप्पी एंड थैंक यू एवरीवन।